अस्सलाम वालेकुम जी। ये हम आज कुछ दोस्त आए हुए इधर कौन सा गराज, तो यहाँ पे एक है लशारी वाला जंगल जो कि एक जजीरा है यहाँ पे। तो हम दोस्तों का इरादा है कि वहाँ पे जाएं और रात वहाँ पे कैंपिंग करें, bonfire करें और मछली का बारबेक्यू का प्लान है हमारा। तो इंशाल्लाह आपको आगे आगे बहुत अच्छे व्यू मिलेंगे। ये आज ऐसा कि आप गराज है, तो बताया हमने इंशाल्लाह आपको जंगल में जाके जंगल के बहुत अच्छे अच्छे व्यू दिखाएंगे आपको। मिलते हैं फिर जंगल में जाके जी। ये हम दोस्त तकरीबन रेडी हो गए हैं लशारी वाला जंगल जाने के लिए। तो हम अपने दोस्तों से पूछते हैं कि वो कैसा महसूस कर रहे हैं, फ़र्स्ट टाइम जा रहे हैं जंगल में। और ये है भी जजीरा एक, तो ये हम पूछते हैं कुछ दोस्तों से। जी बताएं आप कैसा लग रहा है, आप जंगल में जा रहे हैं, कोई डर या कोई खौफ हो आपको? खास नहीं लग रहा, देखते हैं एडवेंचर कैसा रहता है। आप बताएं। इंशाल्लाह अच्छा रहेगा टूर हमारा, इंशाल्लाह एंजॉय किया कि भी इंशाल्लाह एंजॉय करेंगे जी। हमारे अब्दुल साहब नो कमेंट्स वहाँ जाके देंगे। जी जी शुक्रिया। अब तक अच्छा जा रहा है माशाल्लाह। और जो हमारी यहाँ मेन जगह थी जहाँ हम सब यानी जाने के लिए बड़े पुरजोश भी हैं, वहाँ जाने के लिए तैयारी कर रहे हैं। अभी कश्ती में बैठेंगे इंशाल्लाह, उसकी कहानी भी बाद में सुनाएंगे। हाँ, जंगल में जाने के बाद अगर वहाँ से वापस हम जा रहे हैं जंगल में, वहाँ जाके जंगल में जाके बात करेंगे। माशाल्लाह जी बहुत मज़ा आ रहा है। इंशाल्लाह जंगल में जा रहे हैं, देखते हैं क्या होता है। लशारी जंगल में जाके जंगल में मंगल करेंगे। अब अगला नेगोशिएट मास ना बोलो छे के मार के मैं रात कर रहे हैं जंगल आबे ख्याल करे मजा दी रे जंगला तक कफन दी रे मैं बदिया लावे थे बोलो छे बने कर रहे शाबे माशाल्लाह वेलकम फुल जिला फजिया। अस्सलाम वालेकुम अदा। भाई मैंने ये कहा कि मैं बलोच हूँ और मैं इनका यहाँ पे होस्ट हूँ, मैं इनको यहाँ पे वेलकम कर रहा हूँ। और जो भी साथी यहाँ पे आना चाहे हम उनको वेलकम करेंगे, वार्मली वेलकम करेंगे। लशारी वाला जंगल दिखाएंगे, हेड क्लियर कराएंगे, अपने दोस्त रमार को घुमाएंगे। फिर यहाँ की जो मशहूर डिश है सोबत, वो लाजमी खिलाएंगे। हाँ जी, वो सोबत भी साथी को खिलाएंगे, मछली भी, दरियाई मछली भी जो आप कहेंगे। ओके थैंक यू जी। हम पहली बार जा रहे हैं लशारी वाला जंगल में और हमारी कोशिश होगी हम अच्छा से एक्सप्लोर करें और सबको दिखाएं ताकि यहाँ पे टूरिज़्म को मज़ीद प्रमोट किया जाए। यहाँ पर सुबह 7 बजे हम चले हैं मुल्तान से, तो रास्ते में इंजॉय करते करते नमाज़ पढ़ी है, उसके बाद फिर हमने सोबत खाई है। अब इंशाल्लाह लशारी जंगल जाने की तैयारी कर रहे हैं। सिर्फ मौसपल का वेट हो रहा है, भाई लेने गए हैं, जैसे मौसपल आएगी फिर हम तैयार हो जाएंगे जाने की। सदाम भाई आप बताएं कैसा? अल्हम्दुलिल्लाह डाढो मज़ो आया बहुत मज़ा आ रहा है। अभी हम वो लशारी वाली जंगल जा रहे हैं जनाब, वो लड़का है। चलो ठीक है यार, हम तौसे वाले सदाम भाई रहेंगे अभी। ये नहाने के लिए लेके जा रहे हैं साहब, डॉल्फिन पकड़ेंगे। ये जी हम रवा दवा है लशारी जंगल की तरफ। ये इस वक्त हैं हम कौन सा हेड पे ब्रिज का राज कर रहे हैं। बाइक्स हमने खड़ी कर दी हैं यहाँ पर और आगे हम यहाँ से पैदल जा रहे हैं। आगे जाके हम कश्ती में बैठेंगे, कश्ती में बैठ के फिर हम पहुँचेंगे लशारी जंगल, फिर आपको वो भी दिखाएंगे। ये मैं हूँ और ये पीछे मेरे साथी आ रहे हैं सारे। कुछ लोग बहुत पीछे रह गए हैं, उनको भी साथ लेके चलते हैं हम, उनका वेट कर लेते हैं, उनका वेट करते हैं हम। देर में आपको हम हेड दिखाते हैं। ये देखिए ये जी पहुंच गए हैं हमारे साथी जो बहुत आहिस्ता आहिस्ता चल रहे हैं स्टार्ट में।
आना आसान नहीं है, पैसे तो कम लगते हैं लेकिन मुश्किल है, आप देख सकते हैं हमारी। दिल तोड़ के आ रहा है। बाय पाकिस्तान। मैं भी इन्हें दे नाल ही हां। चलते रहो, कीप पार्किंग। वो ज़ुबैर भाई नहीं आ रहे? कीप बीपिंग, कीप बीपिंग। बीपिंग रोना होता है। चलते रहो, चलते रहो। इस तरह